यह प्रेग्नेंट गाय के पेट से एक खतरनाक सांप निकलता है, लेकिन दयालु गाय अपना बच्चा समझकर उसे प्यार करती है और सांप के लिए खेत में जाकर बड़े बड़े चूहे मारती है। फिर सभी चूहों को थैली में भरकर सांप को लाकर दे देती है और सांप आराम से बैठकर पेट भरकर खाना खाता है। एक दिन गाय बीमार हो जाती है और सांप से मदद मांगती है, लेकिन उसकी मदद करने के बजाय सांप गाय को ही डस लेता है और गाय को मारने के बाद वह एक जंगल में भाग जाता है। रेड बुल गाय की यह हालत देखकर गुस्से से लाल हो जाता है और जंगल में जाकर सांप को उसके किए की सजा दे देता है। लेकिन इस गाय के लिए किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया।